और चलिए बात करेंगे छिंदवाड़ा कफ सिरप कांड की। इस पूरे कांड में एक बड़ा अपडेट सामने आया है। डॉक्टर प्रवीण सोनी के बचाव में उतरा आईएमए। डॉक्टर प्रवीण सोनी की गिरफ्तारी ने तूल पकड़ लिया है। आज से हड़ताल पर रहेंगे डॉक्टर। मांग नहीं मानने पर चेतावनी दी है। प्रदेश में दिए निश्चितकालीन हड़ताल की चेतावनी। ये बड़ी खबर आप तक साझा कर दे, ये बड़ी जानकारी आप तक पहुंचा दे। देखिए, डॉक्टर प्रवीण सोनी वही डॉक्टर है जिन्होंने बच्चों को दवा लिखी थी और बच्चों को दवा लिखी गई, बच्चों ने दवा का सेवन किया, बच्चों की किडनी फेल हो गई, बच्चों की मौत हो गई। लेकिन इस पूरे मामले में एक बड़ा अपडेट ये सामने आ रहा है कि उनकी गिरफ्तारी का विरोध किया जा रहा है। डॉक्टर प्रवीण सोनी के बचाव में आईएमए विभाग उतर चुका है। डॉक्टर प्रवीण सोनी की गिरफ्तारी ने अब तूल पकड़ लिया है। जिले में, पूरे प्रदेश में आज से हड़ताल पर रहेंगे तमाम डॉक्टर्स। मांग नहीं मानने पर चेतावनी दी है। प्रदेश में अनिश्चितकालीन हड़ताल करने की चेतावनी डॉक्टरों द्वारा दी गई है। तो देखिए, बड़ी खबर आप तक साझा कर दे, किस तरह डॉक्टर प्रवीण सोनी की गिरफ्तारी को लेकर विरोध प्रदर्शन तेज हो चुका है। यहाँ पर तमाम जो डॉक्टर्स हैं उनका कहना है कि अगर डॉक्टर बाहर नहीं आते, यानी कि प्रवीण सोनी बाहर नहीं आते, तो हम एक बड़ा प्रदर्शन करेंगे। उग्र ये प्रदर्शन रह सकता है हमारा। ये चेतावनी भी दी गई है। निश्चितकालीन हड़ताल की चेतावनी दी गई है प्रदेश में डॉक्टरों द्वारा। तो छिंदवाड़ा कफ सिरप कांड में एक बड़ा अपडेट सामने आ रहा है और ज्यादा जानकारी साझा करेंगे संवाददाता महेश चांदक हमारे साथ छिंदवाड़ा से लाइव जुड़ चुके हैं। महेश, इस पूरे मामले में एक नया अपडेट, क्योंकि अब जो आईएमए के डॉक्टर्स है वो खड़े हो चुके हैं। उनका कहना है कि प्रवीण सोनी बाहर नहीं आएंगे, हम एक बड़ा आंदोलन करेंगे, हम हड़ताल पर बैठ जाएंगे। ये बात सही है कि सबसे पहले परासिया में इस बात का आईएमए जो परासिया है उन्होंने इस बात का विरोध किया और कल उन्होंने सांकेतिक हड़ताल भी रखी, काली पट्टी बांध करके अपने काम को किया। वहीं जो है जिला मेडिकल एसोसिएशन जो है, इनका एक एसोसिएशन जो था कलेक्टर से मिला था और कलेक्टर से मिलने के बाद इन्होंने चेतावनी दी थी कि यदि इन डॉक्टर प्रवीण सोनी को रिहा नहीं किया गया तो यह उनके समर्थन में हम यहाँ पर विरोध करेंगे और लगातार जो है अनिश्चितकालीन हड़ताल के लिए हम बैठ जाएंगे। और इसमें हम आवश्यक सेवाएं जो हैं उसमें हम काम जरूर करेंगे, परंतु बाकी सब काम हम ओपीडी और बाकी अन्य सेवाओं से हम अपने आप को वंचित रखेंगे। वहीं जो है पूरे प्रदेश में भी इस बात का ऐलान कर दिया गया है कि यदि डॉक्टर प्रवीण सोनी की रिहाई नहीं करी गई तो पूरे प्रदेश में भी इस तरह की हड़ताल रखने का उन्होंने वो प्रावधान रखा है। परंतु अभी फिलहाल ऐसा कुछ भी समझ में नहीं आ रहा कि डॉक्टर प्रवीण सोनी को रिहा किया जाए, क्योंकि उन्हें जेल हो चुकी है और वो जेल में गए हैं। उनका मेडिकल स्टोर का भी लाइसेंस जो है वो निरस्त कर दिया गया। अभी एक और अपडेट जो सामने आ रही है कि छिंदवाड़ा से जो है एक एडवाइजरी जारी करी गई है। जो डॉक्टरों की ड्यूटी लगाई गई है, नागपुर में जो बच्चे अभी भर्ती है, जो जिंदगी और मौत से जूझ रहे हैं, उनके लिए लगभग 15 डॉक्टरों की ड्यूटी वहां पर लगाई गई है, जो विभिन्न अस्पतालों में अपनी सेवाएं देंगे और लगातार मॉनिटरिंग करेंगे। और तीसरी बात, अभी तक के लगातार जो सैंपल्स लिए जा रहे हैं और वो सैंपल्स भी कलेक्ट करे जा रहे हैं। लगभग 5500 कलेक्शन उनके लिए गए हैं सैंपल्स और उनकी जांच रिपोर्ट भेजी गई है। और अभी फिलहाल जो है हम कल का भी अपडेट बता दें कि कल छिंदवाड़ा जिला अस्पताल में लगभग 35 बच्चे सर्दी, जुकाम और बुखार से पीड़ित आए और इन्हें अभी पर्याप्त ऐसी कोई व्यवस्थाएं नहीं मिल रही हैं। ठीक है, बिल्कुल महेश, नजर बनाए रखिए, आगे भी आपसे अपडेट लेते रहेंगे। शुक्रिया फिलहाल आपका जानकारी साझा करने के लिए। छिंदवाड़ा की परासिया में सिरप पीने से हुई बच्चों की मौत के मामले में अब इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने आंदोलन का ऐलान कर दिया है। दरअसल डॉक्टर प्रवीण सोनी की गिरफ्तारी को लेकर अब डॉक्टर सड़कों पर उतरने की तैयारी कर रहे हैं। बुधवार से डॉक्टरों ने हड़ताल पर जाने का ऐलान किया है। तो देखिए, डॉक्टर प्रवीण सोनी के बचाव में अब आईएमए उतर चुका है। उनका कहना है कि अगर डॉक्टर प्रवीण बाहर नहीं आते, यानी कि जो उनकी गिरफ्तारी हो चुकी है, इसको लेकर विरोध कर रहे हैं। उनका कहना है कि हम हड़ताल पर बैठ जाएंगे, अनिश्चितकालीन ही हड़ताल चलेगी। छिंदवाड़ा में लगातार बच्चों की मौत का मामला बढ़ रहा है और इसी बीच में डॉक्टर्स की नाराजगी भी देखने को मिल रही है। डॉक्टरों का आरोप है कि डॉक्टर प्रवीण सोनी की जो गिरफ्तारी की गई है वो पूरी तरीके से गलत है और इसको लेके अब डॉक्टर्स के जो संगठन हैं वो सड़कों पर उतरने की तैयारी कर रहे हैं। इस समय मैं छिंदवाड़ा के परासिया में हूँ, जहाँ से ये पूरा मामला शुरू हुआ था। हमारे साथ बात करने के लिए डॉक्टर सीपी सिंह हैं, हम सीधे उनसे बात करते हैं। सर,
विरोध किस बात का सर? लगातार हम देख रहे हैं कि 19 बच्चों की मौत हुई है, कहीं ना कहीं सीधे तौर पे हम देख रहे हैं कि किडनी खराब हुई है, उसमें सिरप का पूरा मामला निकल के आ रहा है। ऐसे में अगर डॉक्टर्स पे कार्रवाई हो रही है तो विरोध किस बात का सर? हाँ, विरोध इस बात की है, पहले तो हमें संवेदना हम जताते हैं उन सभी बच्चों के और परिवार के लिए जिन्होंने अपने बच्चे खोए हैं। और कोई भी डॉक्टर, चाहे वो वर्ल्ड में किसी कॉर्नर में हो, वो नहीं चाहेगा कि उसके मरीज का अनहित हो। तो उस सिलसिले में डॉक्टर प्रवीण सोनी ने कोई मेडिसिन प्रिस्क्राइब करी जो कि सिरप है, और वो भी गवर्नमेंट ऑथराइज्ड सिरप है। ऐसा नहीं है कि कहीं से नकली सिरप थी, वो किसी एक रिप्यूटेड कंपनी की थी। उसका एडवर्स इफेक्ट ये हुआ है जो कि उनकी किडनी खराब हुई है। ऐसे कई केस हो गए। तो इसमें जो दोषी हमारे हिसाब से है वो तो सबसे पहले जिन्होंने दवा बनाई है, वो जिस फैक्ट्री से बनी या जो भी ड्रग कंपनी है, वो पहला दोषी है। दूसरा दोषी वो है जो उसको लैब में टेस्ट करके और ओके करके मार्केट में उसको सप्लाई करने के लिए परमिशन दे दी। तो हर लेवल पे एडमिनिस्ट्रेटिव चेक, लैब चेक के बाद वो दवाई की दुकान पे पहुंची। वो दवा की दुकान वाले ने डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के हिसाब से उसको दिया। डॉक्टर को नहीं मालूम है कि उसमें जो हमने दवाई लिखी है उसके अलावा जहर भी मिला हुआ है। तो इसके लिए जो सबसे पहले जो दोषी हैं उनको ना गिरफ्तार करके उस डॉक्टर को गिरफ्तार कर लिया जिनने ये दवा प्रिस्क्राइब करी। क्या चाह रहे हैं आप लोग? IMA वाले हम देख रहे लगातार रणनीति बना रहे हैं, कह रहे हैं कि हड़ताल पे चले जाएंगे हम। दूसरे मरीजों को भी सर इसमें कहीं ना कहीं घाटा होगा। हड़ताल किस तरीके से रहेगी? देख, हड़ताल ये है कि हम तो ये चाहते हैं ना कि जो दोषी हैं उनको गिरफ्तार करो। उनको आप क्या करें? उनको सस्पेंड कर दिए। सस्पेंशन मतलब हाफ सैलरी, घर में आप रहो। जब सब चीज़ रफा दफा हो जाएगा फिर आप आ जाना बैक टू जॉब। तो जिनको अंदर करना चाहिए उनको आप सस्पेंड किए हैं, और जिनको बाहर रख के इंक्वायरी करनी चाहिए थी उनको आप जेल में डाल दिए। तो ये तो अनैतिक है। तो इसके लिए तो हम लोगों ने रिटर्न में सब जगह आवाज़ उठाए हैं, और साथ ही IMA स्टेट ब्रांच, जबलपुर ब्रांच, सब लोगों के साथ मीटिंग हुई है, और उसमें ये डिसीजन हुआ है कि अपने 24 घंटे के नोटिस दे के जो एक्यूट इमरजेंसी है, जो डायर लाइफ थ्रेटनिंग इमरजेंसी है, उसको हम लोग नहीं रोकेंगे, पर अदरवाइज रूटीन जो OPD है वो बंद रहेगी। देने के लिए करीब 19 बच्चों की मौत हो चुकी है, और सभी बच्चों की किडनी खराब हुई थी। लगभग 9 बच्चे अभी भी जिंदगी और मौत से लड़ रहे हैं। इसी बीच में सरकार और डॉक्टर के बीच में अब टकराव देखने को मिल सकता है। डॉक्टर्स का कहना है कि डॉक्टर प्रवीण सोनी की जो गिरफ्तारी है वो नैतिकता के आधार पर ठीक नहीं है। ऐसे में उन्हें रिहा करने की मांग चल रही है, और इस बात का ऐलान कर दिया है कि छिंदवाड़ा में डॉक्टर्स कल से हड़ताल पर जा रहे हैं, और उसके बावजूद बात नहीं मानी गई तो पूरे प्रदेश में इसी प्रकार की स्थिति बनेगी, यानी कि डॉक्टर हड़ताल पर चले जाएंगे। सहयोगी अभय के साथ अतुल शर्मा, न्यूज़ स्टेट, छिंदवाड़ा। जहाँ भक्ति है हर शब्द में, कथाओं में छुपे हैं दिव्य रहस्य, और ज्योतिष देता है जीवन को दिशा। धर्म से जुड़ी हर बातों को जानने के लिए हमारे चैनल स्तुति को सब्सक्राइब करें। चैनल पर जाने के लिए इस लिंक पर क्लिक करें।